नमस्कार दोस्तों, ममता की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आम्रखंड। तो देखिए, उसके लिए मैंने लिया है बादाम कटे हुए, पिसी हुई चीनी और ये प्यूरी ली है मैंने आम की, जो मैंने मिक्सर में अच्छे से पीस लिया है। और ये दही लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने दही को कपड़े में बांध के रख दिया था छन्नी के ऊपर। इसका पानी निकल गया है। ये हंकड़ है, तो इसका पानी मैंने सारा निकाल लिया है। इसी दही को हम आम्रखंड में यूज़ करेंगे। तो देखिए, एक मैं बाउल ले लेती हूँ। इसमें सबसे पहले दही को डाल देती हूँ और आप देख सकते हैं दही में बिल्कुल पानी नहीं है। सारा पानी दही से मैंने निकाल लिया है। आम्रखंड के लिए हमेशा ऐसी ही दही चाहिए। देखिए, यहाँ पे मैंने ले लिया है चीनी मैंने पाउडर कर ली है, यानी मिक्सर में पीस ली है चीनी। और यहाँ पे 2 चम्मच चीनी मैंने ली है, क्योंकि आम ऐसे ही मीठा होता है, तो चीनी बहुत ज़्यादा मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी को मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया। बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है और कभी भी आप खाने के बाद या जब आपका मन करे तो आम्रखंड बना के आप खा सकते हैं या फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं। और देखिए, जो आम का पल्प है वो 2 चम्मच मैं ले लूँगी। अगर ज़रूरत होगी तो बाद में मैं और डालूँगी, एक ही बार में ढेर सारा नहीं डालूँगी। तो यहाँ पे लगभग 2 चम्मच से थोड़ा ज़्यादा 3 चम्मच के करीब मैंने ले लिया है। और इसको खूब अच्छे से मैं इसमें बीट कर दूँगी। देखिए, यहाँ पे मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। अगर हम ज़्यादा आम डाल देंगे, आम का पल्प ज़्यादा डाल देंगे तो सिर्फ आम का टेस्ट आएगा। तो इसलिए हमें आम्रखंड बनाना है। आम का टेस्ट, फिर सिर्फ आम का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और देखिए, मैंने यहाँ पे फेंट लिया है। इसमें थोड़ा सा फेंटने में टाइम लगता है। खूब अच्छे से फेंटें। कभी भी इस रेसिपी को आप एंजॉय कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं अभी थोड़ा कम लग रहा है आम का पल्प, तो 1 चम्मच में और डाल लूंगी। और इसे भी मैं अच्छे से फेंट दूंगी इसमें। और आप यहाँ पे चाहे तो इलायची का पाउडर या केसर भी डाल सकते हैं, पर मैंने कुछ भी नहीं डाला है। मैंने इलायची का पाउडर भी नहीं डाला है। बिल्कुल नेचुरल तरीके से मैंने बनाया हुआ है। और यहाँ पे देखिए, मैंने फेंट के तैयार कर लिया है और हमारा आम्रखंड बन के तैयार है। नजदीक से मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा से मैंने मिक्स किया है। और अब मैं सर्व कर लूंगी। तो एक छोटा सा बाउल लेती हूँ मैं और उसमें सर्व कर लेती हूँ। और कभी भी आम्रखंड को अगर आप ठंडा करके खाएंगे, फ्रीजर करके खाएंगे, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। और यहाँ पे देखिए, मैंने सर्व कर लिया है। और ये थोड़े से कटे हुए बादाम मैं ऊपर से डाल रही हूँ। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। लंबे स्लाइसों में कटे हुए बादाम मैंने लिए थे, तो वो मैंने डाल लिए। और आपको मैं एक बार नज़दीक से दिखाती हूँ कि हमारा आम्रखंड कैसा लगता है। तो ये देखिए, बहुत ही स्मूथ और डिलीशियस है। अगर ये आम्रखंड की रेसिपी आपको हमारी पसंद आई हो तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए। और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय बाय दोस्तों।